Hello students and welcome to Prep IAS. I am Shubhangi Sharma, your faculty for History and Culture. Students, in this particular video, we are going to talk about the previous year questions of Medieval India. The time bracket that we have taken is between the years 2018 to 2022. So, here we will see that in Medieval India, in 5 years, the most important previous year questions are which ones. Let's begin. Now students, we are starting from the year 2022. In my previous videos, as I've already discussed, these days students in UPSC, the trend is shifting a lot. Instead of getting more focus on art and culture, we see that time and again, more questions from political, economic and social history are appearing since 2020 onwards. हमने 2020 से देखा है 2020, 21 और 22 इन तीनों ही सालों के अंदर सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक हिस्ट्री एंशिएंट इंडिया और मिडिवल इंडिया की इसके ऊपर फोकस किया जा रहा है. फॉर दैट मैटर स्टूडेंट्स 2022 में तो मॉडर्न इंडिया के क्वेश्चंस ही नहीं आए, ज़्यादा फोकस जो था वो एंशिएंट मिडिवल और कल्चर पर ही आकर रह गया. Keeping that in mind students, this year, for this particular year, I would like to tell all my students that do not give up or do not leave social political history altogether, as time and again so many questions are appearing from this particular topic. Chaliye, pehle question se start karte hain students. 2022 ka ye question hai, political history ka question hai medieval India se. स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज डीलिंग विद थ्री स्टेटमेंट्स पर्टेनिंग टू मंगोल इन्वेजन. नाउ मंगोल इन्वेजन इज समथिंग स्टूडेंट्स दैट इट हैपेंड ड्यूरिंग मिडिवल इंडिया एंड दिस इज नॉट समथिंग दैट इज अ पार्ट ऑफ ओनली वन डायनेस्टी. वी हैड सीन दैट ड्यूरिंग द रेन्स ऑफ मल्टीपल रूलर्स द मंगोल्स हैड अपीयर्ड ऑन द फ्रंटियर्स ऑफ इंडिया एंड ट्राइड टू इन्वेड इंडिया. Keeping that in mind, we have these three statements and we need to identify that which among them are correct. Inko solve karne se pehle students, thodi si Mongol invasion ki story pad lete hain. Mongol invasion ki baat karein, to Mongol students ek tribe thi aur jo Mongols the, ye Central Asia ke andar kaafi zyada popular the. In Mongols ki baat kari jaye, to inhone India ke upar initially bahut zyada dhyan kabhi nahi diya. Lekin inhone Balban, jo ki slave dynasty ke ek ruler hai, Balban, who is a ruler of slave dynasty. Inki reign ke andar students aap dekhenge ki pehli baar Mongols ne invasion kiya. So basically students आप देखेंगे कि around 1240 तक जो Mongols थे उन्होंने इंडिया पे कोई encroachment नहीं किया Indus River के आगे. इसका कारण ये था that these people were preoccupied with Iran, with Iraq and Syria. So they were more interested in the countries of Central Asia and that is why they did not want to enter India whatsoever. However, students, by 1241, the situation changed altogether, wherein we have a Mongol commander whose name is Tahir Bahadur. Now, this Tahir Bahadur, during the reign of slave ruler Balban, had appeared at Lahore and he decided to sack and depopulate almost the entire town. इसी के साथ साथ लाहौर के साथ साथ इन्होंने इस टाइम पे मुल्तान भी कैप्चर कर लिया. अब यहाँ पे बलबन जो थे, बलबन ने बहुत ही टैक्टफुली इस सिचुएशन को डील किया क्योंकि मंगोल्स एक बड़ी पावर थे, इनके पास में भी मिलिट्री पावर बहुत स्ट्रांग थी और हम लोग हेड स्ट्रेट इनसे फाइट नहीं कर सकते थे. कीपिंग दैट इन माइंड, बलबन ने डिप्लोमेसी भी लगाई और एट द सेम टाइम फोर्स भी यूज़ करी जिससे कि इस मंगोल ऑक्यूपेशन को कंट्रोल किया जा सके. हम ऑलरेडी देख रहे हैं लाहौर और मुल्तान हमसे छीन लिया गया है. अब यहाँ पे इस डिप्लोमेसी के तहत सबसे पहले तो बलबन ने तबरहिंद, सुनाम और समान, ये तीनों कहाँ हैं आपके नॉर्थ वेस्ट इंडिया का जो एरिया हो गया, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर का जो एरिया हो गया, पंजाब वाला जो एरिया हो गया, उस एरिया के अंदर जो फोर्ट्स थे उनको बलबन ने ठीक से रिपेयर कराया सो दैट दे कैन एक्ट एज अ बैरियर बिटवीन द मंगोल्स एंड द स्लेव डायनेस्टी. इसकी वजह से मंगोल्स बियास रिवर को क्रॉस नहीं कर पाए. At the same time students, what did Balban do? He himself decided to remain at Delhi. So instead of expanding his empire further in Deccan and South India, he decided that whatever empire I have at the moment, I am going to keep it retained. And in order to stop the threat of Mongols, I am going to sit at Delhi and not leave anywhere from here in order to keep the capital safe. यहाँ पे स्टूडेंट्स आप देखेंगे कि फोर्ट्स के तहत तो इन्होंने ये सारी चीज़ें करी कि भाई हमारे को फोर्ट्स को सिक्योर करना और खुद दिल्ली में बैठना है.
और डिप्लोमेसी के तहत बलबन ने क्या किया, डिप्लोमेसी के तहत जो पार्ट पंजाब का मंगोल्स ऑलरेडी ले चुके थे उसके लिए बलबन ने कुछ नहीं बोला। दे वर लाइक ओके यू हैव टेकन दिस पर्टिकुलर एरिया, कीप इट विथ योरसेल्फ्स बट डू नॉट एनक्रोच अपॉन दिल्ली। सो हियर देर इज अ मिक्स पॉलिसी ऑफ फोर्स एंड डिप्लोमेसी वेर इन द फर्स्ट अटैक ऑफ मंगोल्स इज विटनेस ड्यूरिंग द रेन ऑफ द स्लेव रूलर बलबन। After Balban, students, you will see that we find more attacks happening of Mongols during the reign of Alauddin Khilji and Muhammad bin Tughlaq respectively. यहाँ पे स्टूडेंट्स मैंने स्पेसिफिकली इस पर्टिकुलर बुक की फोटो भी रखी है, हमारी ये सबसे बाइबल है मिडिवल इंडिया की, हिस्ट्री ऑफ मिडिवल इंडिया बाय सतीश चंद्रा। इनकी जो पब्लिकेशन है ओरिएंट ब्लैक सोन, इसके अंदर आपके जो स्टार्टिंग के दिल्ली सल्तनत के चैप्टर्स हैं उसमें पूरा मंगोल इन्वेजन बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। इनफैक्ट यहाँ पे आपके सामने मैंने बुक का ही एक कटआउट निकाल रखा है जहाँ पे बताया गया है कि भाई अलाउद्दीन खिलजी की रेन में मंगोल्स ने क्या किया और मोहम्मद बिन तुगलक की रेन में मंगोल्स ने क्या किया। यहाँ पे स्टूडेंट्स हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि पहला अटैक जो था वो बलबन की रेन में हुआ, लेकिन बलबन की रेन में भी हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा इंक्रोचमेंट नहीं हुई, पंजाब और मुल्तान लेके वो लोग वापस वहीं पर बैठ गए। अब क्या होता है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट अटैक, नेक्स्ट इंटरेस्ट मंगोल्स का हमारे देश में बनता है ड्यूरिंग द रेन ऑफ अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की रेन में हम देखते हैं कि दो बार मंगोल्स अटैक करते हैं, और ये जो दो बार अटैक करते हैं दैट इज इन द ईयर 1306 एंड 1308। सो बेसिकली स्टूडेंट्स जो पहला अटैक ये करते हैं, पहले अटैक के अंदर ये दिल्ली को रैवेज करने की कोशिश करते हैं। However, students, पहला अटैक इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारा सेकेंड अटैक अलाउद्दीन खिलजी की रेन में ही। बेसिकली क्या होता है, सेकेंड अटैक जो है दैट इज डन अंडर अ पर्सन नोन एज कुतलुक ख्वाजा हु वॉज अ मंगोल कमांडर। Now at this point of time when he was attacking India, Alauddin Khilji was already busy with the Chittor campaign. However, the moment the news reached to him that the Mongols have attacked Delhi, he quickly packed up his stuff and went back to Delhi. इस टाइम पे जो सेकेंड अटैक हुआ था स्टूडेंट्स ये इतना सीवियर था कि मंगोल्स दिल्ली एंटर कर गए और एक बार के लिए उन्होंने सिटी को बिसीज कर लिया और अलाउद्दीन को दिल्ली एंटर करने से प्रिवेंट कर दिया। अब ये बन गई बहुत ही सीरियस सिचुएशन और इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने डिसाइड किया कि भाई मैं इसका एक परमानेंट सोल्यूशन निकालूंगा। एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स उन्होंने अपनी आर्मी को स्ट्रेंथन किया और अपने फोर्ट्स को और ज्यादा सिक्योर किया। इस चीज के बाद में हम देखते हैं कि जो फर्दर अटैक्स हुए इनके 1306 और 1308 में, इसको बड़ी ही इजीली अलाउद्दीन खिलजी जो है रिपल्स कर पाए। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम देख रहे हैं कि दो अटैक्स हुए हैं अलाउद्दीन खिलजी की रेन में, पहला 1299 में और दूसरा 1303 में। 1303 वाला अटैक थोड़ा सा सीवियर है जिसके अंदर हम देखते हैं कि दिल्ली को बिसीज कर लिया गया और उसके बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने इतने स्ट्रॉन्ग मेजर्स लिए कि फर्दर जो हमारे दो अटैक्स हुए हैं 1306 और 1308 में, इनको बहुत ही इजीली अलाउद्दीन खिलजी रिपल्स कर पाए। एंड दिस स्टूडेंट्स ऑल्सो अटेस्ट द पावर ऑफ द स्लेव रूलर्स ऑफ द दिल्ली सल्तनत रूलर्स इन आवर कंट्री। Now, apart from Alauddin Khilji, students, the next attack of Mongols is something that can be witnessed during the reign of Muhammad bin Tughlaq. Muhammad bin Tughlaq ki reign mein teesra attack humar ko dekhne ko milta hai Mongols ka, lekin yahan tak aate aate hum dekhte hain ki Muhammad bin Tughlaq jo hai wo successful rahe Mongols ko repulse karne mein. यहाँ पर कुछ एरिया एक बार के लिए मंगोल्स ने कंट्रोल किया था लेकिन बड़ी ही क्विकली मोहम्मद बिन तुगलक उसको रीकैप्चर कर गए और कोई बहुत मेजर कॉन्सिक्वेंसेस नहीं हुए। नाउ कीपिंग दिस इंफॉर्मेशन इन माइंड स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स कम बैक टू अवर स्टेटमेंट्स। हियर स्टूडेंट्स द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज दैट द फर्स्ट मंगोल इन्वेजन इन इंडिया हैड हैपेंड ड्यूरिंग द रेन ऑफ जलालुद्दीन खिलजी। Now students, this question is going to be completely wrong. This particular statement is going to be completely wrong. Why? Because the first Mongol invasion is something that had happened during the reign of Balban and not Jalaluddin Khilji. The second statement says that during the reign of Alauddin Khilji, one Mongol assault marched up to Delhi and besieged the city. यहाँ पे स्टूडेंट्स अभी हमने सतीश चंद्रा की बुक का कटआउट देखा है जिसके अंदर क्लियर कट लिखा है कि अलाउद्दीन की रेन में दो मेजर अटैक्स हुए जिसमें जो सेकंड अटैक 1303 में हुआ था उसके अंदर मंगोल्स दिल्ली को बिसीज कर लेते हैं और इसलिए ये स्टेटमेंट सही होगा।
तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक हैड टेम्पररीली लॉस्ट पोर्शंस ऑफ नॉर्थ वेस्ट ऑफ हिज किंगडम्स टू द मंगोल्स. नाउ स्टूडेंट्स, दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज गोइंग टू बी इनकरेक्ट बिकॉज ऑल दो देर वॉज अ अटैक ऑफ मंगोल्स ड्यूरिंग द रेन ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक, येट द मंगोल्स वर रिपल्स्ड वेरी ईजिली. नाउ कीपिंग दिस इन्फॉर्मेशन इज इन माइंड, वी सी दैट द करेक्ट आंसर इज गोइंग टू बी ऑप्शन बी, दैट इज ओनली द सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट. इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करें स्टूडेंट्स, तो लेवल के हिसाब से अगर हम देखें तो ये एक मीडियम क्वेश्चन है. मीडियम क्वेश्चन स्टूडेंट्स इसलिए है क्योंकि ऑल दो ये आपको रेगुलर बुक्स के अंदर मिल जाएगा, लेकिन आपका रिवीजन, आपका फैक्ट बेस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए जिससे आप अपने फिंगर टिप्स पे इंफॉर्मेशन रिकॉल कर पाओ कि हाँ भाई मंगोल्स किस किस की रेन में आए थे और इन्होंने क्या क्या किया था. इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर क्वेश्चन की मेकिंग की बात करी जाए तो बड़ी ही इजीली आपको एनसीईआरटी में भी और आपको सतीश चंद्रा की पब्लिकेशन दोनों के अंदर ही ये इन्फॉर्मेशन बहुत आसानी से मिल जाती है. एंड दैट इज़ वाई स्टूडेंट्स वी वुडंट से दैट वाज अ इजी क्वेश्चन, बट इट वाज नॉट एट ऑल अ डिफिकल्ट क्वेश्चन एट द सेम टाइम. चलिए स्टूडेंट्स इस इन्फॉर्मेशन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ प्रोसीड करते हैं. द नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन इज फ्रॉम 2022. हियर इन वी आर गिवन अ टर्म नोन एज फनम एंड वी आर आस्क्ड टू आइडेंटिफाई व्हाट डज फनम मीन. नाउ स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले सबसे पहले इसके लेवल की बात कर लेते हैं. लेवल स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का है एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली डिफिकल्ट. एक्सट्रीमली डिफिकल्ट इसलिए है स्टूडेंट्स क्योंकि ये जो शब्द है फनम, ये आपको ना तो अपनी रेगुलर एनसीईआरटी में मिलेगा नई पुरानी, और ना ही ये आपको शब्द जो है सतीश चंद्रा की पब्लिकेशन में मिलेगा. ये टर्म जो है दिस इज बेसिकली एसोसिएटेड विद कॉइन्स, तो यहाँ पे आंसर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है. अब कॉइन्स जो है स्टूडेंट्स, कॉइन्स की अगर बात करी जाए तो हर डायनेस्टी किसी ना किसी तरह के कॉइन्स इश्यू करती थी, और यहाँ पे मेजरली एज अ स्टूडेंट हम कौन से कॉइन्स कवर करेंगे, हम मेजर डायनेस्टीज के कॉइन्स को कवर करेंगे. तो हमने मुगल्स के कॉइन्स देख लिए, लेट्स से दिल्ली सल्तनत के देख लिए, गुप्ता डायनेस्टी के देख लिए, पोस्ट मॉडर्न पीरियड के देख लिए. लेकिन इसके अलावा जैसे हमारे जो रीजनल एम्पायर्स हो गए उनके जो कॉइन्स होते हैं उनमें से बन के आया है ये पर्टिकुलर क्वेश्चन. तो ये आपको नॉर्मल रूटीन बुक्स में कहीं नहीं मिलेगा. एंड अगेन स्टूडेंट्स एज पर माय एडवाइस आई वुड टेल यू कि ये क्वेश्चंस ब्लैक एंड व्हाइट होते हैं, या तो आपको फनम का मतलब पता है या नहीं पता है. तो इस 50-50% के चांस को लेने की कोई जरूरत नहीं है, और अगर हमारे पास ऐसे क्वेश्चन आते वी आर गोइंग टू सिंपली लीव देम. एज फॉर द मोमेंट स्टूडेंट्स लेट्स अंडरस्टैंड दैट व्हाट डज फनम मीन. सो बेसिकली स्टूडेंट्स फनम कॉइन्स जो हैं ये हमें दो मेजर डायनेस्टीज में देखने को मिलते हैं, एक तो त्रावणकोर डायनेस्टी जो कि केरला में थी, और दूसरी स्टूडेंट्स हमारी हैं मराठास. तो मराठास और त्रावणकोर डायनेस्टी के अंडर हम देखते हैं कि हमारे को फनम कॉइन्स देखने को मिलते हैं. यहाँ पे त्रावणकोर डायनेस्टी दो मेजर कॉइन्स चलाती थी, फनम कॉइन्स जो कि गोल्ड कॉइन्स थे और बहुत ही हाई प्योरिटी के कॉइन्स ही होते थे, 90% प्योरिटी होती थी इनके अंदर. इसी के साथ साथ त्रावणकोर रूलर सिल्वर के तारा कॉइन्स भी चलाया करते थे. सो वी हैव टू काइंड्स ऑफ कॉइन्स फ्रॉम द त्रावणकोर डायनेस्टी एंड दिस हेल्प्स अस इन अंडरस्टैंडिंग दैट फनम वर गोल्ड कॉइन्स एंड दैट टू ऑफ वेरी हाई प्योरिटी. मराठास की बात करें तो मराठास के अंदर भी फनम नाम का एक कॉइन था, उसके अलावा चक्रम नाम का हमारे पास एक कॉइन था. फनम कॉइन्स मराठास के अंदर भी गोल्ड कॉइन्स थे, और ऐसा माना जाता है कि या तो छत्रपति संभाजी या फिर राजा राम ने फनम कॉइन्स को सर्कुलेशन में लाया था. कीपिंग दिस इन माइंड स्टूडेंट्स द फाइनल आंसर टू अवर क्वेश्चन इज गोइंग टू बी दैट फनम रेफर्स टू कॉइन्स एंड द आंसर विल बी ऑप्शन बी. अगेन स्टूडेंट्स आई वुड लाइक टू पॉइंट आउट दैट दिस इज एन एक्सट्रीमली डिफिकल्ट क्वेश्चन एंड आई वुड सजेस्ट ऑल माई स्टूडेंट्स टू लीव सच क्वेश्चंस ऑल टुगेदर. Alright students, let's proceed further with the next question.
Now the next question, students, is again from 2022, and this particular question can either be kept in medieval India or it can also become a part of art and culture. So basically, it is pertaining to a literature. It is pertaining to a literature that was composed or that was actually translated during the Mughal period. The text, students, here is Yoga Vashisht. The text here is Yoga Vashisht, and this students is a book from which we are being asked कि भाई इसको किसने ट्रांसलेट करवाया था पर्शियन लैंग्वेज के अंदर, किस राजा की रेन में ये पर्टिकुलर किताब ट्रांसलेट हुई थी. सो बेसिकली स्टूडेंट, सबसे पहले इस क्वेश्चन का लेवल देख लेते हैं. लेवल की बात करी जाए तो ये क्वेश्चन भी डिफिकल्ट है. डिफिकल्ट होने का कारण ये है स्टूडेंट्स कि ये जो लिटरेचर, ये जो लिटरेरी टेक्स्ट है, ये आपको रूटीन बुक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगी. ये जो किताब है ये रूटीन बुक्स में आपको देखने को नहीं मिलेगी, और इसलिए हम इसको एक डिफिकल्ट सवाल मान रहे हैं. दूसरी बात ये है कि यहाँ पर आपसे उस इंसान का नाम नहीं पूछा गया है कि जिसने इस किताब को ट्रांसलेट करवाया था, रादर उस राजा की रेन पूछी गई है जिसमें इसको ट्रांसलेट करवाया गया था, और ये इसको थोड़ा सा और ट्रिकी बना देता है. इन एनी केस स्टूडेंट्स, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सोल्यूशन देखते हैं. सो बेसिकली हमारे पास जो शाहजहान है, हमारे मुगल रूलर शाहजहान है, इनके हमारे पास में इनके बेटे हैं जिनका नाम है दारा शिको. अब दारा शिको जो है स्टूडेंट्स, ये जो रूलर थे इनको बहुत ज़्यादा अकबर से इक्वेट किया जाता था. दारा शिको बहुत ही माइल्ड नेचर के थे, उसके अलावा बहुत ही लिबरल थे बाय नेचर, और सब लोग चाहते थे कि शाहजहान के जो ये बेटे हैं दारा शिको, इनको गद्दी पर बैठाया जाए. लेकिन हम सब जानते हैं कि शाहजहान के बाद में दारा शिको पावर में नहीं आए, रादर उनके सबसे छोटे बेटे औरंगजेब जो हैं वो पावर में आ गए थे. यहाँ पे स्टूडेंट्स, दारा शिको की बात करें तो शाहजहान की रेन में, क्योंकि ये एक बहुत ही लिबरल आदमी थे जो कि आर्ट और लिटरेचर के बहुत बड़े पेट्रन थे, इन्होंने कई किताबें, कई हिंदू धर्म की किताबों को पर्शियन लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करवाया है. इसमें जो दो मेजर किताबें हैं उसमें एक है भगवद गीता और दूसरी है योग वशिष्ठ. ये जो दोनों किताबें हैं इनको इन्होंने पर्शियन लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करवाया अलोंग विद दी वेदास, और इसी के कारण स्टूडेंट्स शाहजहान ने इनको ऑनर देने के तहत एक टाइटल दिया, एंड द टाइटल वॉज शाह बुलंद इकबाल. तो इस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन से हमें क्या पता चलता है कि ट्रांसलेशन तो योग वशिष्ठ का दारा शिको की सुपरविजन के अंडर हुआ है, लेकिन रेन किसकी चल रही है? रेन चल रही है शाहजहान की, एंड हेंस अवर फाइनल आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज गोइंग टू बी ऑप्शन सी. Here students, again the question is difficult. We do not find such kind of information in routine books. So if you were not very sure, again it's a 50-50, it's a black and white question. या तो आता है या तो नहीं आता है, यहाँ कोई elimination वगैरह कुछ नहीं लगाई जा सकती. So keeping that in mind, it's a difficult question and it could have been left if we do not have prior information. Let's proceed further to the next question, students. It is also from 2022. It was again a rather difficult, in fact, students, extremely difficult question. 2022 के अंदर ancient और medieval ने dominate किया है, और जहां तक medieval India की बात करी जाए students, hardly 40-50% questions doable थे. लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे को लानी उतनी ही percent होती है. ये जो questions specifically डाले जाते हैं ये आपका IQ check करने के लिए डाले जा रहे हैं कि आप negative कराएंगे या नहीं कराएंगे. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अगेन हमारे को एक टर्म दी हुई है और पूछा गया है कि ये टर्म किससे एसोसिएटेड है नीचे दिए गए क्वेश्चन ऑप्शंस में से. जो टर्म हमें दी गई है वो है कुलाहदरन. सो बेसिकली वी आर आस्क्ड दैट विद रेफरेंस टू इंडियन हिस्ट्री विच ऑफ द फॉलोइंग वर नोन एज कुलाहदरन. इसका आंसर स्टूडेंट्स होगा ऑप्शन डी, यानी कि सैयद. सैयद्स की बात करें स्टूडेंट्स तो ये मिडिवल इंडिया के अंदर एक रीजनल डायनेस्टी थी. मिडिवल इंडिया के अंदर हम देख रहे हैं एक रीजनल डायनेस्टी थी, दिल्ली में पावर में थी ये, और ये जो सैयद थे स्टूडेंट्स ये एक तरह की टोपी पहना करते थे, एक तरह का इनका एक हेड गियर होता था, और उस टोपी को बोला जाता था कुलाहदरन, और उस टोपी की वजह से सैयद्स को भी कुलाहदरन बोलने लग गए थे. अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि आंसर तो अपने पास आ गया, लेकिन मैम अगर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम कहाँ से कवर करें. इसका आंसर स्टूडेंट्स अगेन यही है दैट UPSC इज ट्राइंग टू चेक योर IQ वेदर यू विल गो फॉर द नेगेटिव और नॉट. दिस इज ऑल्सो अ ब्लैक एंड व्हाइट क्वेश्चन वेर इन इफ यू आर नॉट अवेयर ऑफ द टर्म कुलाहदरन विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ रूटीन बुक्स बाय द वे देन यू हैव टू लीव सच काइंड ऑफ क्वेश्चन ऑल टुगेदर. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारा फाइनल आंसर होगा ऑप्शन
डी दैट इज द टर्म कुलादरन इज यूज फॉर द सैयद्स. लेट्स प्रोसीड फॉर द स्टूडेंट्स टुवर्ड्स द अदर क्वेश्चन ऑफ 2022. इस क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट्स मैच द फॉलोइंग हमारे को दे रखा है, राजा का नाम और ये कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं. यहाँ पे स्टूडेंट्स डिस्कशन करने से पहले लेवल देख लेते हैं क्वेश्चन का. लेवल इज इजी टू मीडियम. लेवल इज इजी टू मीडियम. इजी इसलिए है क्योंकि इसमें से दो रूल वर्ड्स हैं जिनका नाम आपको सीधे सीधे एनसीईआरटी के अंदर मिल जाएगा. वो दो रूलर्स हैं स्टूडेंट्स नागभट्ट 2 और भुज. ये दो रूलर्स का नाम तो सीधे सीधे आपकी सतीश चंद्रा की एनसीईआरटी में है. मीडियम इसको इसलिए बोल रहे हैं कि बचे हुए जो दो रूलर्स हैं इनके नाम आपको पब्लिकेशन में मिलते हैं. इसीलिए स्टूडेंट्स मिडिवल इंडिया और एंशियंट इंडिया के लिए कहा जाता है कि एक बार हम लोग अपनी एनसीईआरटी पढ़ते हैं और एनसीईआरटी के बाद पब्लिकेशन जरूर पढ़ लेनी चाहिए क्योंकि उसमें हमें थोड़ा ज्यादा फैक्चुअल डेटा मिल जाता है. इसलिए ये क्वेश्चन इजी टू मीडियम में मैंने रखा है. एट द सेम टाइम स्टूडेंट्स मीडियम रखने का कारण ये है कि यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं वो भी थोड़े से ट्रिकी हैं. यहाँ पे हमसे सीधे सीधे नहीं पूछा गया है कि कौन सा पेयर करेक्ट है या इनकरेक्ट है. हमसे ये पूछा गया है कि कितने पेयर करेक्ट हैं या इनकरेक्ट हैं. कीपिंग दैट इन माइंड स्टूडेंट्स पहले इन सारे राजाओं की इन्फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं एंड देन वी आर गोइंग टू कम बैक टू अवर क्वेश्चन एंड ट्राई एंड अंडरस्टैंड द आंसर. सो हियर स्टूडेंट्स द फर्स्ट रूलर इज नानुका और नानुका को चांडेल डायनेस्टी, चांडेल डायनेस्टी जो कि आपके एमपी के एरिया में पॉपुलर थी वहां का फाउंडर माना जाता है. चांडेल स्टूडेंट्स एक राजपूत डायनेस्टी थी. गुर्जर प्रतिहारा एम्पायर जब हमारा टूटा है उसके बाद में हम देखते हैं कि बहुत सारे राजपूत क्लैंस इंडिया के वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स को रूल करने लग गए थे. उसमें से एक फॉर्मिडेबल पावर थे चांडेल डायनेस्टी और ये चांडेल डायनेस्टी के फाउंडर थे नानुका. इसी के साथ साथ चांडेल डायनेस्टी का सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन स्टूडेंट्स ये है कि इन्हीं के अंडर खजुराहो के सबसे ब्यूटीफुल टेंपल्स मध्य प्रदेश के अंदर बने. अपार्ट फ्रॉम नानुका स्टूडेंट्स अनदर रूलर हुज नेम इज गिवन टू अस इज जय शक्ति. जय शक्ति की बात करें स्टूडेंट्स तो ये भी 9th century के एक रूलर है और ये भी चांडेल डायनेस्टी को ही बिलोंग करते हैं. जय शक्ति का नाम थोड़ा सा अनकॉमन है और इसीलिए इनकी प्रेजेंस इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डिफिकल्ट बना देती है. द थर्ड रूलर स्टूडेंट्स दैट इज गिवन टू अस इज नागभट्ट 2. नागभट्ट 2 की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इसका नाम आपको आपके एनसीईआरटी में मिल जाएगा. सतीश चंद्रा का जो चैप्टर है जहां पे हम देखते हैं तीन एम्पायर्स का राइज हो रहा है फॉर द स्ट्रगल ऑफ कन्नौज जिसमें हमारे प्रतिहाराज हैं. यहाँ पे मैं आपके लिए लिख देती हूँ प्रतिहाराज हैं, पालाज हैं एंड राष्ट्रकूटाज हैं. ये तीनों किसके लिए लड़ रहे हैं? ये तीनों 750 से 900 एडी के बीच में कन्नौज को कैप्चर करने के लिए लड़ रहे हैं और इसको बड़ा फेमसली ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल भी बोला जाता है. इस संदर्भ में स्टूडेंट्स प्रतिहार डायनेस्टी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और इसकी फर्दर इंफॉर्मेशन रखना हमारी ड्यूटी है. यहाँ पे स्टूडेंट्स प्रतिहाराज की अगर बात करी जाए तो वैसे तो प्रतिहाराज के फाउंडर को माना जाता है हरिचंद्र. हरिचंद्र वॉज द फाउंडर ऑफ प्रतिहाराज. लेकिन यहाँ पे नागभट्ट 1 और नागभट्ट 2 के अंदर प्रतिहाराज ने ज्यादा पावर गेन करी थी. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारे पास जो मेजर रूलर हैं गुर्जर प्रतिहारा एम्पायर के वो है नागभट्ट 2 और इन्होंने कुछ समय के लिए कन्नौज को भी कैप्चर कर लिया था. इसके बाद स्टूडेंट्स जो हमें लास्ट रूलर का नाम दिया हुआ है उनका नाम है भोज. यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारे पास दो भोज हैं हमें याद रखना है. एक तो है मिहिर भोज जो कि गुर्जर प्रतिहारा एम्पायर के थे और दूसरे भोज है हमारे पास भोज परमार जो कि परमार डायनेस्टी के थे. अगर इस कॉन्टेक्स्ट में इस क्वेश्चन के अरेंजमेंट देखे जाए तो सिर्फ भोज जो नाम है वो भोज परमार के लिए यूज किया जाता था. हु बिलोंग्स टू अ मिडिवल डायनेस्टी नोन एज परमार डायनेस्टी. जस्ट लाइक द चांडेल स्टूडेंट्स व्हेन द गुर्जर प्रतिहार एम्पायर डिक्लाइंड वी सी देयर फ्यूडेटरीज राइजिंग एंड आउट ऑफ दीज फ्यूडेटरीज वन पावर वॉज द परमार डायनेस्टी एंड आउट ऑफ दैट द मोस्ट फेमस रूलर वॉज भोज परमार. अब स्टूडेंट्स इस इंफॉर्मेशन के साथ दोबारा अपने क्वेश्चन पे आते हैं. पहला पॉइंट कह रहा है कि नानुका बिलोंग्स टू चांडेल डायनेस्टी. दिस इज गोइंग टू बी करेक्ट एज ही वाज द फाउंडर ऑफ द चांडेल डायनेस्टी. द सेकंड पॉइंट सेज दैट जय शक्ति वाज अ परमार रूलर.
Now this is going to be incorrect, students. Why? Because Jay Shakti was also a Chandel ruler, and we have already discussed that. The third pair says that Nagbhatta too belongs to Gurjar Pratihara Empire, and this is going to be correct. He was one of the most formidable rulers of the Gurjar Pratihara Empire, who was successful even in capturing Kannauj. The last one says that Bhoj was a Rashtrakoot ruler. This is absolutely incorrect, students, because the Bhoj here refers to Bhoj Parmar, who belonged to a Rajput dynasty, that is the Parmar dynasty, around the 11th century AD. Keeping this in mind, students, we see that only two pairs are correct, and hence our final answer for this particular question will be option B. अगेन स्टूडेंट्स, ईजी से मीडियम है ये. दो रूलर्स के नाम बड़ी आसानी से आपको एनसीईआरटी में मिल जाएंगे, लेकिन दो रूलर्स के नाम के लिए आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा रीडिंग करनी पड़ेगी. चलिए स्टूडेंट्स, इसके साथ आगे बढ़ते हैं. नाउ वी हैव एंटर्ड द ईयर ऑफ 2021. यहाँ पे 2022 का एक रीकैप ले लेते हैं. बेसिकली 2022 में, जैसा कि हमने देखा स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट चार क्वेश्चन हैं जो आपकी पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ मिडिवल इंडिया से आए हैं. And keeping that in mind, students, this time you are going to focus equally on the socio-political aspects of history. और सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमने बस आर्ट एंड कल्चर प्रिपेयर करके रख ली, क्योंकि आपके सामने ये पूरा एक एग्जाम्पल है कि भाई इन क्वेश्चंस को कम्प्लीटली नहीं छोड़ा जा सकता. इन चार से पांच क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स ऑलमोस्ट टू क्वेश्चंस डुएबल थे, और ये जो दो क्वेश्चंस डुएबल थे ये सीधे सीधे आपकी पब्लिकेशन से आए हैं. तो सतीश चंद्रा की पब्लिकेशन को बाइबल की तरह पढ़ना है. चलिए स्टूडेंट्स, इसी डिस्कशन के साथ में 2021 हम अपना एंटर करते हैं. 2021 की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे पहला जो अपना क्वेश्चन है, दैट इज फ्रॉम द एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री ऑफ मिडिवल इंडिया. स्पेसिफिकली बात करें तो मुगल पीरियड से एसोसिएटेड है ये क्वेश्चन. यहाँ पे स्टूडेंट्स हमें तीन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के नाम दे रखे हैं, सूबा, सरकार और परगना, और हमसे पूछा गया है कि इनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, यानी कि सबसे छोटा, फिर उससे थोड़ा बड़ा और फिर उससे थोड़ा बड़ा इन रिलेशन टू देयर साइज. यहाँ पे स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करी जाए तो ये सीधा सीधा आपकी पुरानी एनसीईआरटी और नई एनसीईआरटी. नई एनसीईआरटी कौन सी? क्लास ट्वेल्थ की थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट टू, यहाँ से आया है आपका ये क्वेश्चन. यहाँ पे स्टूडेंट्स मैंने इसका क्लियर कट कटआउट भी ले रखा है कि कौन से चैप्टर में से आया हुआ है. तो आप देखेंगे मुगल्स का जो चैप्टर है हमारा, थीम नंबर 9, उसके अंदर क्लियर कट इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की डिटेल दी हुई है. सो बेसिकली स्टूडेंट्स, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की अगर बात करी जाए तो मुगल्स के अंडर प्रोविंस जो है, प्रोविंस को बोला जाता था सूबा. उसके अलावा हमारी जो स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होती थी वो विलेज होती थी. अब क्या है, एक ग्रुप ऑफ विलेजेस मिलकर बना देता था परगना, और परगना इज लाइक अ सब डिस्ट्रिक्ट. परगना इज लाइक अ सब डिस्ट्रिक्ट. कुछ परगना मिलके बना देते थे सरकार, और सरकार क्या है, सरकार स्टूडेंट्स इज अ डिस्ट्रिक्ट. और कुछ डिस्ट्रिक्ट मिलके बनाते थे प्रोविंस, जिसको बोला जाता है सूबा. तो टेक्निकली देखा जाए तो सबसे बड़ी यूनिट हमारी क्या हो गई, सबसे बड़ी यूनिट हमारी है प्रोविंसेस, जिन्हें बोलते हैं सूबा. यहाँ पे हमें इनके हेड का नाम भी बताया हुआ है, विच इंक्लूड्स पीपल लाइक दीवान, बख्शी एंड सदर. अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट्स, वी सी दैट सूबा के गवर्नर को सूबादार बोला जाता था. नेक्स्ट हमें यहाँ पे बताया हुआ है कि भाई सरकार है, और सरकार क्या है, वो यूनिट जिसके अंदर सूबा को डिवाइड किया जाता था. एंड देन स्टूडेंट्स यहाँ पे दिया हुआ है दैट परगना इज अ सब डिस्ट्रिक्ट. इस इंफॉर्मेशन को माइंड में रखते हुए हमें पता है कि सबसे छोटा होने वाला है परगना, परगना के बाद आएगा आपका सरकार, और सरकार के बाद आएगा सूबा. इस इंफॉर्मेशन को ऑप्शंस में लगाते हैं, एंड आवर फाइनल आंसर स्टूडेंट्स हियर विल बी ऑप्शन ए. इस क्वेश्चन के लेवल की अगर हम बात करें तो एक्सट्रीमली इजी, देखते ही एक सेकंड के अंदर ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए स्टूडेंट्स, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स जो हैं वो बहुत ही क्लियर कट आपकी नॉर्मल एनसीईआरटीज के अंदर मेंशनड है. चलिए स्टूडेंट्स, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से आगे बढ़ते हैं. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ 2021. Now students, when we talk about this particular question, it is rather difficult. इसका जो level है इसको हम लोग medium to difficult रखेंगे, easy तो ये बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे students geographical boundaries के बारे में पूछा गया है.
अब इतने ध्यान से ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज जो हैं वो ना तो एनसीईआरटीज में मेंशनड है, ना सतीश चंद्रा की किताब जो है उनकी जो पब्लिकेशन है उसमें भी बहुत अच्छे से मेंशनड नहीं है। इसी वजह से स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को आसान तो नहीं माना जा सकता, ये थोड़ा डिफिकल्ट लेवल पर ही आता है। यहाँ पे स्टूडेंट्स जो हमारे पास में तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं उनमें पूछा गया है कि कुछ कंटेम्प्रेरी स्टेट्स हैं वो पुरानी किन डायनेस्टीज या पुराने किन एम्पायर्स में से इमर्ज होकर आए हैं। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को स्टूडेंट सॉल्व करने के लिए पहले हम थ्योरी पढ़ लेते हैं, थ्योरी देखते हैं, फिर उसके बेसिस पर आके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सो बेसिकली स्टूडेंट्स हियर द फर्स्ट पर्टिकुलर पॉइंट इज इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द आर्कॉट स्टेट। यहाँ पे बताया गया है कि हमारे पास में जो आर्कॉट यानी कि कर्नाटक एरिया था उसकी जो निजामात थी वो पहले मुगल्स के अंडर थी और निजाम ऑफ हैदराबाद के परव्यू में आया करती थी। सो बेसिकली हमारे पास में जो आर्कॉट करके एरिया है अर्लियर ही इट वॉज डिपेंडेंट ऑन द मुगल्स एंड लेटर ऑन इट वॉज डायरेक्टली अंडर द लीगल ज्यूरिस्डिक्शन ऑफ द निजाम ऑफ हैदराबाद। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स ये जो आर्कॉट स्टेट है ये फाइनली हम मानते हैं कि हैदराबाद स्टेट में से एमर्ज हुआ है। आर्कॉट के अलावा दूसरा नाम हमें जो दिया हुआ है वो मैसूर का दिया हुआ है और ये पूछा गया है कि क्या मैसूर किंगडम विजयनगर एम्पायर में से टूटकर आया है। इस संदर्भ में पहले एक बार मैसूर की हिस्ट्री देख लेते हैं। सो बेसिकली स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि मिडिवल इंडिया के अंदर दैट इज अराउंड योर 15th सेंचुरी AD, बिगिनिंग ऑफ 15th सेंचुरी AD, देर वॉज अ डायनेस्टी नोन एज द यादू डायनेस्टी विच हैड कम टू पावर इन मैसूर। नाउ दिस यादू डायनेस्टी स्टूडेंट्स इज सेट टू हैव बीन द फ्यूडेटरीज ऑफ द विजयनगर एम्पायर एंड दीज पीपल आर अक्रेडिटेड विद सिग्निफिकेंटली डेवलपिंग मैसूर। तो यहाँ पे सबसे पहली पावर जो हम मैसूर के अंदर देख रहे हैं मिडिवल इंडिया में वो है यादू डायनेस्टी और ये कौन थे, ये विजयनगर एम्पायर के फ्यूडेटरीज थे। लेकिन स्टूडेंट्स जब विजयनगर एम्पायर डिक्लाइन हो जाता है उसके बाद ये जो मैसूर है ये अपने आप को एक इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर कर देता है एक नई हिंदू डायनेस्टी के अंडर जिसे हम बोल रहे हैं वुडियार डायनेस्टी। और ये डेवलपमेंट कब होता है, दिस डेवलपमेंट हैपेंस इन द ईयर 1565। तो पहले यहाँ पे किसकी पावर थी, पहले यहाँ पे पावर थी यादूस की, यादूस के बाद में यहाँ पर दैट इज इन मैसूर इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर देती है एक हिंदू डायनेस्टी जिसे हम वुडियार डायनेस्टी बोल रहे हैं। लेकिन स्टूडेंट्स कॉलोनियल पीरियड आते आते इस पर्टिकुलर एरिया में एक नई डायनेस्टी का उदय हो जाता है जिसको स्टार्ट करते हैं हैदर अली, और हैदर अली के अलावा इनके सक्सेसर जो कि टीपू सुल्तान है वो मैसूर को डेवलप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अगर स्पेसिफिकली बात करी जाए, अगर हम इसका इंसेप्शन ट्रेस करें तो इंडीड यादू डायनेस्टी जो है वो विजयनगर डायनेस्टी के फ्यूडेटरीज थे और इस कॉन्टेक्स्ट में ये कहा जा सकता है दैट मैसूर हैड कम आउट ऑफ द विजयनगर एम्पायर। प्रोसीडिंग फर्दर स्टूडेंट्स तीसरा हमें जो नाम दिया हुआ है दैट इज ऑफ द किंगडम ऑफ रोहिलखंड। तो यहाँ पे रोहिलखंड का एक बार इतिहास देख लेते हैं कि भाई क्या था रोहिलखंड, कौन इसमें पावर में थे। बेसिकली स्टूडेंट्स रोहिलखंड एक किंगडम है जो कि मुगल सुजरेनिटी के अंडर था, लेकिन जब मुगल एम्पायर धीरे धीरे एक डिक्लाइन होने लग गया उस टाइम पर हम देखते हैं कि रोहिलखंड इंडिपेंडेंटली स्टैंड कर रहा था टिल द ईयर 1774। 1774 आते आते क्या हुआ, ब्रिटिशर्स जो हैं वो अपना एक्सपेंशन और कंसोलिडेशन कर रहे थे इंडिया के अंदर और इसके तहत इन्होंने रोहिलखंड को कैप्चर कर लिया। रोहिलखंड में से बहुत थोड़ा सा पार्ट निकाल के उन्होंने उसे प्रिंसली स्टेट डिक्लेयर कर दिया दैट इज प्रिंसली स्टेट ऑफ रामपुर, और बचा हुआ जो रोहिलखंड था उसको एक नॉर्मल ब्रिटिश प्रोविंस के तहत अपने अंडर ले लिया। अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट्स आप देखेंगे ये जो प्रिंसली स्टेट है रामपुर का इसको आगे और डेवलप किया गया था बाय नवाब अली मोहम्मद खान जो कि 12 डायनेस्टी को बिलोंग करते थे और इनको नवाब ऑफ रोहिलखंड, पहला नवाब ऑफ रोहिलखंड भी बोला जाता था।
तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम देख रहे हैं कि रोहिलखंड की अगर बात करी जाए तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है नवाब अली मोहम्मद खान। इनिशियली ये मुगल सुजरेनिटी में था, लेकिन आगे जाके इसको ब्रिटिशर्स कैप्चर कर लेते हैं और इसमें से बहुत थोड़ा सा पार्ट निकाल के उसको प्रिंसली स्टेट डिक्लेयर कर देते हैं और बाकी पूरा एरिया एक नॉर्मल ब्रिटिश प्रोविंस के तहत अपने अंडर ले लेते हैं। अब स्टूडेंट्स इस इंफॉर्मेशन के साथ लेट्स कम बैक टू अवर डिस्कशन। पहला स्टेटमेंट कह रहा है दैट द निजामात ऑफ आर्कॉट एमर्ज्ड आउट ऑफ हैदराबाद स्टेट। नाउ दिस स्टेटमेंट स्टूडेंट्स इज गोइंग टू बी एब्सोल्युटली करेक्ट एज आई हैड टोल्ड यू दैट द निजाम्स ऑफ हैदराबाद वर लीगली डीलिंग विथ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ आर्कॉट बिफोर इट एमर्ज्ड एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट। द सेकेंड पॉइंट सेज दैट द मैसूर किंगडम हैड इमर्ज्ड आउट ऑफ द विजयनगर एम्पायर। टेक्निकली स्टूडेंट्स दिस पर्टिकुलर पॉइंट इज ऑल्सो करेक्ट वेर इन वी कैन सी दैट द यादू डायनेस्टी अंडर विच मैसूर डिक्लेयर्ड इंडिपेंडेंस वर अर्लियर द फ्यूडेटरीज ऑफ विजयनगर एम्पायर एंड कीपिंग दिस इंफॉर्मेशन इन माइंड दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इज ऑल्सो गोइंग टू बी करेक्ट। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि रोहिलखंड किंगडम जो है इसका ये उन टेरिटरीज से बना है जिन्हें अहमद शाह दुर्रानी ने कैप्चर किया था। स्टूडेंट्स ये पर्टिकुलर पॉइंट बिल्कुल गलत है। अहमद शाह दुर्रानी एक फॉरेन इन्वेडर थे, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से ये आए थे, इनका कोई रिलेशन नहीं है इस पर्टिकुलर पॉइंट से। रादर रोहिलखंड की अगर बात करी जाए तो ये पर्टिकुलर एरिया जो है यहाँ पे पहले मुगल्स रूल कर रहे थे और उसके बाद इस एरिया को ब्रिटिशर्स ने कैप्चर कर लिया था। इस इंफॉर्मेशन के तहत स्टूडेंट्स हमारा फाइनल आंसर होगा ऑप्शन ए, दैट इज ओनली द फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेटमेंट आर करेक्ट। अब स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के बाद इस क्वेश्चन का एक ओवरव्यू देख लेते हैं। बिल्कुल भी इजी क्वेश्चन नहीं है, काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन है फॉर दैट मैटर, क्योंकि ये जो इंफॉर्मेशन है ये आपको रूटीन किताबों के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। अगेन अगर हमारे पास में प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम ऐसे पॉइंट्स को छोड़ना पसंद करेंगे इंस्टेड ऑफ नेगेटिव कराने के। चलिए स्टूडेंट्स इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रॉम द ईयर 2021। नाउ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन स्टूडेंट्स इज गिविंग अस नेम्स ऑफ फोर प्रोफेशंस और हमसे पूछा जा रहा है कि एक फॉरेन राइटर, एक फॉरेन ट्रैवलर नूनीज ने क्या बताया है कि इन चारों में से विजयनगर एम्पायर की विमेन क्या क्या प्रोफेशंस को परस्यू करती थी। स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लेवल की बात करते हैं, जब ये पर्टिकुलर क्वेश्चन सॉल्व किया जा रहा था, जब इसके आंसर्स, इसका एक्सप्लेनेशन आ रहा था मार्केट के अंदर, उस टाइम पे इस क्वेश्चन को डिफिकल्ट बोला गया था। लेकिन स्टूडेंट्स अगर आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के सोर्स को ट्रेस करेंगे तो इमीडिएटली आपके लिए क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाएगा। मैं स्पेसिफिकली इस क्वेश्चन को ईजी लेवल पर रख रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन हमारे रूटीन सोर्सेस से आया है एंड दैट इज सतीश चंद्र। यहाँ पे स्टूडेंट्स इसको प्रूव करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि हमारी जो पुरानी एनसीईआरटी है मिडिवल इंडिया की, जिसको सतीश चंद्रा ने लिखा है, उसके अंदर क्लियर कट जो हमारा विजयनगर एम्पायर का चैप्टर है उसके अंदर स्पेसिफिकली एक हेडिंग दी हुई है, दैट इज पोजिशन ऑफ वुमेन इन विजयनगर एम्पायर, और उसके कॉन्टेक्स्ट में हमारे को इन सारे प्रोफेशंस के नाम दिए हुए हैं जो कि विजयनगर एम्पायर की वुमेन परस्यू करती थी। कीपिंग दैट इन माइंड इस इंफॉर्मेशन को भी पहले पढ़ लेते हैं। हमसे नूनीज के बारे में पूछा गया है। स्टूडेंट्स मिडिवल इंडिया के अंदर बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स आए हैं और मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यूज करूंगी टू टेल यू दैट यू नीड टू क्रिएट अ लिस्ट। अगर आपने अभी तक नहीं बना रखी है तो आपके एंशियंट और मिडिवल पीरियड के अंदर जितने भी मेजर फॉरेन ट्रैवलर्स आए हैं, ग्रीक ट्रैवलर्स आए थे, चाइनीज ट्रैवलर्स आए थे, अरब ट्रैवलर्स आए थे, टर्क ट्रैवलर्स आए थे और फिर यूरोपियन ट्रैवलर्स आए थे, यहाँ पे इन सब की एक जगह पर एक लिस्ट बना ले। उस लिस्ट में आपका फोकस क्या होना चाहिए? फोकस होना चाहिए ट्रैवलर के नाम पे, उसकी नेशनैलिटी पे, कहाँ से वो आए हैं। उसके अलावा अगर उन्होंने कोई इंपॉर्टेंट अकाउंट छोड़ा है और अगर उसका नाम है हमारे पास में तो बुक का नाम आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा इंडिया में कहाँ पर आए थे, इंडिया में कौन से एरिया में आए थे, किस डायनेस्टी के अंडर आए थे और किस रूलर के अंडर आए थे, ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको आपको पर फॉरेन ट्रैवलर कवर करना है। और उसके अलावा आपको फॉरेन ट्रैवलर्स की क्रोनोलॉजी ध्यान में रखनी है, कौन सा फॉरेन ट्रैवलर पहले आया, कौन सा फॉरेन ट्रैवलर बाद में आया। तो इस कॉन्टेक्स्ट में स्टूडेंट्स आप एक फॉरेन ट्रैवलर्स की लिस्ट बना के रखेंगे क्योंकि टाइम एंड अगेन इनके ऊपर सवाल आते हैं।
अब आपसे अगर स्पेसिफिकली ये पूछ लिया गया कि भाई इस फॉरेन ट्रैवलर ने अपनी किताब में क्या लिखा है, उस टाइम पे क्या करना है, उस टाइम पे हमें सिंपली यूज करनी है अपनी एनसीईआरटी। बेसिकली स्टूडेंट्स, आप जो भी चैप्टर पढ़ेंगे उसमें हमार को सतीश चंद्रा ने 3 या 4 लाइन जो है वो हर फॉरेन ट्रैवलर की सेपरेट करके लिख रखी है कि भाई मार्को पोलो आए थे तो उन्होंने इस किंगडम के बारे में क्या बोला, नूनीज आए थे तो उन्होंने इस किंगडम के बारे में क्या बोला। अब क्या होता है, जब हम एनसीईआरटी पढ़ने बैठते हैं तो हम उसको देख तो लेते हैं कि हाँ भाई बोला होगा और आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन जब वो स्पेसिफिकली क्वेश्चन बन के आता है तो हमें याद नहीं आता कि यार ये बात किस पर्टिकुलर ट्रैवलर ने बोली होगी। इसलिए जब आप ये टेबल बनाएंगे तो यहाँ पे की पॉइंट्स या की ओपिनियंस करके उसमें एक सब हेडिंग देंगे, और इस की ओपिनियंस के तहत आप क्या करेंगे, जो भी पॉइंट्स आपको एनसीईआरटी या पब्लिकेशन के अंदर मिलते हैं उनको आप कवर कर लेंगे। यहाँ पे स्टूडेंट्स, अब हम लोग दोबारा अपने पॉइंट पे आते हैं। सो बेसिकली विजयनगर किंगडम के अंदर हमारे पास एक फॉरेन ट्रैवलर थे जिनका नाम था नूनीज, जो कि पोर्चुगल से आए थे। ही वॉज अ पोर्चुगीज ट्रैवलर। ही स्टूडेंट्स हैड विजिटेड ड्यूरिंग द रेन ऑफ अ विजयनगर रूलर हुज नेम इज अच्युत देव रॉय। इनके रेन के अंदर आए थे और इन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशंस को अपनी किताब के अंदर रिकॉर्ड किया है। यहाँ पे इन्होंने स्पेसिफिकली ध्यान दिया है विमेन की पोजिशन पे। सो बेसिकली स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देखेंगे कि इन्होंने विजयनगर विमेन के लिए बताया है कि दे वर वेरी एक्टिव वेन इट केम टू देयर सोशल रोल। एज अ पार्ट ऑफ इट स्टूडेंट्स, दे वर टेकिंग पार्ट इन द पोलिटिकल, सोशल एंड लिटरेरी लाइफ ऑफ द एम्पायर। यानी कि पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व थी, नॉर्मल डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन, सोशल एक्टिविटीज इनके अंदर भी इन्वॉल्व थी, और लिटरेचर के अंदर कॉम्पोजिशंस भी किया करती थी विमेन। इस एजुकेशन के तहत स्टूडेंट्स, इस पॉइंट के तहत हम देखते हैं कि विमेन जो थी वो एजुकेटेड थी। एजुकेशन में हम देख रहे हैं कि जो प्रोफेशंस इन्होंने परस्यू किए हैं, दीज इंक्लूड रेसलिंग, यानी कि इन द आर्ट ऑफ वॉर इवन द विमेन वर ट्रेड। सो अपार्ट फ्रॉम रेसलिंग, दे वर ऑल्सो ट्रेंड इन वेपन्स ऑफ ऑफेंस एंड डिफेंस। दे वर ऑल्सो पार्टेकिंग इन म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स। दे ऑल्सो हैड विमेन एस्ट्रोलॉजर्स, विमेन क्लर्क्स, विमेन अकाउंटेंट्स, गार्ड्स, सूथसेयर्स एंड रेसलर्स। यहाँ पे सूथसेयर का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, सूथसेयर आर दोज विमेन हु टेल यू द फॉर्च्यून। तो फॉर्च्यून टेलर्स को सूथसेयर कहा जाता है, और ये सारे प्रोफेशंस और ये सारे एरियाज थे जिसमें कि विमेन को ट्रेन किया हुआ था और वो एजुकेटेड थी। तो काफ़ी सुपीरियर पोजीशन में थी विमेन ऑफ द विजयनगर एम्पायर, एंड दैट इज़ वाई इट वॉज अ नोटेबल फीचर दैट इज रिकॉर्डेड एज अ पार्ट ऑफ द अकाउंट्स ऑफ द पोर्चुगीज ट्रैवलर हु इज नोन एज नूनीज। अब इस इन्फॉर्मेशन के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन बहुत इजी हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो इन्फॉर्मेशन है ये मैंने डायरेक्टली सतीश चंद्रा से निकाली है स्टूडेंट्स, और इसके तहत हम देख रहे हैं कि ऑल दीज प्रोफेशंस दैट इज रेसलिंग, एस्ट्रोलॉजी, अकाउंटिंग एंड सूथसेइंग, ऑल ऑफ दीज वर द प्रोफेशंस वेयर इन द विजयनगर वुमेन वर पार्टेकिंग। Keeping this information in mind, students, we can see that the option D is going to be the correct answer. So this is your final answer. ठीक है भाई, तो ये information हमारे पास में है और इससे हमें पता चलता है कि सारे के सारे professions pursue किए जा रहे हैं। Again, students, level की बात करें तो बहुत ही आसान question था ये। सीधे सीधे कहाँ से आया है ये question? सीधे सीधे आपकी medieval India की NCERT से आया है ये particular question. चलिए स्टूडेंट्स, इसी के साथ प्रोसीड करते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ 2021। नाउ स्टूडेंट्स, दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन जस्ट लाइक द क्वेश्चन फ्रॉम 2022 इज पर्टेनिंग टू द मंगोल इन्वेजन्स इन इंडिया। आप देख सकते हैं एक बार नहीं दो बार हमसे मंगोल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। बेसिकली इसमें दो स्टेटमेंट्स मंगोल इन्वेजन से हैं, और उसके अलावा तीसरा स्टेटमेंट जो है दैट इज फ्रॉम द विजयनगर एम्पायर। Now students, if we talk about this particular question, if we talk about the level of this particular question, it is rather a very easy question. However, the thing that makes it difficult is the understanding of chronology when it comes to medieval India. हमार को क्या है, डेट्स, टाइम पीरियड, ये जो चीज़ें होती हैं इनका ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन होते हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ आपसे क्रोनोलॉजी की नॉलेज पूछी जा रही है।
अब यहाँ पे स्टूडेंट्स जैसा कि आप ऑब्जर्व करेंगे, जितने भी अपने क्रोनोलॉजी के क्वेश्चंस इन दी एंड आते हैं, जितने भी हमारे इन दी एंड क्रोनोलॉजी के क्वेश्चंस आ रहे हैं, ऑलमोस्ट सभी के सभी में डेट्स कभी नहीं पूछी जाती हैं। रादर अगर आपको सिर्फ एक लाइन बाय लाइन याद भी है कि हाँ भाई इस रूलर के बाद ये आया था, इसके बाद ये आया था और इसमें ये मेजर एक्टिविटीज हुई थी, उससे आप बहुत ज़्यादा इजीली इन इन क्वेश्चंस को कवर कर सकते हैं। सो आई वुड लाइक टू टेल ऑल माय स्टूडेंट्स दैट इंस्टेड ऑफ फोकसिंग, इंस्टेड ऑफ स्ट्रगलिंग विद डेट्स कि मुझे हर साल याद होना चाहिए, हर डेट याद होनी चाहिए, आप अपने पास में एक टेबल बनाएं, एक टेबुलर डेटा बनाएं और लाइन बाय लाइन मेमोनिक्स बना के रूलर्स और उनके मेजर एक्टिविटीज को ट्रेस करने की कोशिश करें। यहाँ पे भी स्टूडेंट्स हमसे तीन स्टेटमेंट पूछे गए हैं और तीनों में किसी ना किसी तरह से क्रोनोलॉजी की नॉलेज को ही समझना है। इनको समझने से पहले एक बार इसका डेटा देख लेते हैं। सो बेसिकली हमसे पहले स्टेटमेंट के अंदर एक पर्टिकुलर पॉइंट पूछा गया है कि भाई चंगेज खान जो है वो किसकी रेन में इंडिया में आए थे। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आप देखेंगे जो हमारे को स्टेटमेंट दिया हुआ है, बेसिकली उसमें लिखा है दैट इट वॉज ड्यूरिंग द रेन ऑफ इल्तुतमिश द चंगेज खान रीच्ड इंडस इन परस्यूट ऑफ अ फ्यूजिटिव हु वॉज अ ख्वारिज्म प्रिंस। सो हियर स्टूडेंट्स व्हेन वी टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, इल्तुतमिश के रेन की अगर हम बात करें तो 1211 से 1236 के बीच में इल्तुतमिश जो है वो पावर में थे। ये स्लेव डायनेस्टी के रूलर थे स्टूडेंट्स और इन्होंने एक तरह से स्लेव डायनेस्टी को ठोस किया है, आने के बाद पावर में लेके आए हैं। यहाँ पे स्टूडेंट्स इनकी रेन में हम देखते हैं कि चंगेज खान जो हैं वो इंडस रिवर तक आ जाते हैं इन परस्यूट ऑफ अ फ्यूजिटिव ख्वारिज्म प्रिंस। बेसिकली ये जो ख्वारिज्म प्रिंस है स्टूडेंट्स, इसके एम्पायर को कैप्चर कर लिया था इल्तुतमिश ने और ये इंडिया की तरफ भागते हुए आया और इसके एम्पायर को चंगेज खान ने कैप्चर कर लिया था और ये इंडिया की तरफ भागते हुए आया कि मैं इल्तुतमिश से हेल्प लेता हूँ कि भाई मुझे आप अपने यहाँ पर एज अ फ्यूजिटिव रख लो। लेकिन इल्तुतमिश ने बहुत ही टैक्टफुली इस चीज़ से डील किया और उन्होंने ख्वारिज्मी प्रिंस को मना कर दिया क्योंकि उन्हें पता था कि अगर इनको ही एज अ रेफ्यूजी यहाँ रख लेंगे तो चंगेज खान आके दिल्ली पर अटैक कर देंगे। अगर डेट्स कंपेयर करी जाए स्टूडेंट्स, इट लाइज जस्ट बिटवीन द रेन ऑफ इल्तुतमिश एंड कीपिंग दिस इन माइंड स्टूडेंट्स अवर फर्स्ट स्टेटमेंट इज गोइंग टू बी करेक्ट दैट इंडीड इट वॉज इन द रेन ऑफ इल्तुतमिश दैट चंगेज खान हैड कम टिल द बैंक्स ऑफ रिवर इंडस इन ऑर्डर टू सर्च फॉर दिस ख्वारिज्म प्रिंस बट इल्तुतमिश acted very tactfully and in order to save himself and his empire from the wrath of Genghis Khan, he decided that he is going to deny this Khwarizm prince a refuge in his kingdom. इसके बाद में स्टूडेंट्स हमारा सेकेंड स्टेटमेंट है दैट इज पर्टेनिंग टू द रेन ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक। यहाँ पे पूछा गया है कि इट वॉज ड्यूरिंग द रेन ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक दैट तैमूर ऑक्यूपाइड मुल्तान एंड क्रॉस द इंडस रिवर। चलिए इसकी इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। सो बेसिकली स्टूडेंट्स मोहम्मद बिन तुगलक की रेनिंग ईयर्स की अगर हम बात करें तो 1325 से 1351 के बीच में मोहम्मद बिन तुगलक ने रेन किया था। जबकि अगर हम तैमूर के इन्वेजन की बात करें तो तैमूर ने नॉर्थ इंडिया को 1398 में इन्वेड किया है, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक के बाद उनके सक्सेसर फिरोज शाह तुगलक भी आके चले गए और उसके भी ऑलमोस्ट 10 से 15 साल बाद तैमूर इंडिया में आए हैं और उन्होंने नॉर्थ इंडिया को इन्वेड किया है आफ्टर क्रॉसिंग रिवर इंडस। कीपिंग दिस इन माइंड स्टूडेंट्स द नैरेटिव दैट इज गिवन टू अस इन द सेकंड स्टेटमेंट इज गोइंग टू बी इनकरेक्ट। तो एक बार वापस अपने क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर ये गलत होने वाला है क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक की रेन तो ऑलमोस्ट 30-40 साल पहले खत्म हो गई थी जबकि तैमूर जो है वो इंडिया में अटैक 1398 में आकर करते हैं। नाउ द थर्ड स्टेटमेंट स्टूडेंट्स इज पर्टेनिंग टू द विजयनगर एम्पायर। यहाँ पे पूछा गया है कि किस विजयनगर रूलर की रेन में वास्को डोगामा जो कि एक पोर्चुगीज ट्रैवलर थे उन्होंने इंडिया को डिस्कवर किया या इंडिया की सी रूट को डिस्कवर किया। यहाँ पे स्टूडेंट्स इसकी इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे जिस रूलर का नाम दिया हुआ है वो है देवरॉय। नाउ देवरॉय टू स्टूडेंट्स रेन्ड बिटवीन 1424 टिल 1446। Whereas when we talk about Vasco da Gama landing in India via the sea route towards Calicut, the year corresponds to 1498. तो यहाँ पे हम फिर देख रहे हैं कि वही पूरे 40-50 साल बाद आए हैं Vasco da Gama और देवरॉय टू की रेन उससे काफी पहले खत्म हो गई थी। Keeping this in mind, students, जो हमारे second और third statement है वो incorrect है and therefore our final answer would be option A, that is one only.
लेवल के स्टूडेंट्स, मैं आपको दोबारा बात बता रही हूँ, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सतीश चंद्रा में है। इसलिए 10 अलग सोर्सेस पढ़ने की जगह एक सोर्स को बार बार रिवाइज करें और उसी से आपको स्ट्रेंथ मिलेगी और उसी से आप इस तरह के क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। सीधा सीधा पॉलिटिकल हिस्ट्री का क्वेश्चन है और बहुत ही इजी लेवल का क्वेश्चन है। इस इंफॉर्मेशन के साथ स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ 2021। 2 से 3 क्वेश्चन हम कर चुके हैं 2021 के, एंड अगेन स्टूडेंट्स इससे मैं आपको बता रही हूँ कि 2020 के बाद में यूपीएससी का फोकस जो है वो सोशियो पॉलिटिकल हिस्ट्री, एंशंट और मिडिवल पीरियड दोनों की, उसके ऊपर इनका ज्यादा फोकस हो गया है। नाउ हियर स्टूडेंट्स, दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज पर्टेनिंग टू अ जेजुइट प्रीस्ट हुज नेम इज फ्रांसिस जेवियर। नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन स्टूडेंट्स, द लेवल will be between medium to a bit difficult. The reason why I am putting it between medium to difficult is because this particular question is from current affairs. So basically students, 2021 में क्या हुआ, current affairs के अंदर हमें बार बार फ्रांसिस जेवियर का नाम सुनने को मिलता है। इसलिए मिलता है क्योंकि एक पोर्चुगीज प्रीस्ट थे स्टूडेंट्स, और 2021 में पोर्चुगीज जो प्रेसिडेंट थे वो इंडिया आए थे, वो इंडिया आए थे और उन्होंने गोवा को विजिट किया है, और गोवा में इस पर्टिकुलर प्रीस्ट का जो टूम्ब है उसको उन्होंने विजिट किया है, और इसकी वजह से ये प्रीस्ट और इनसे एसोसिएटेड जो बसिलिका है उनका नाम न्यूज़ में बार बार आ रहा था। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके रेफरेंस के लिए मैंने इस पर्टिकुलर आर्टिकल को भी पॉइंट आउट किया है, एंड दिस इज पोर्चुगीज प्रेसिडेंट विजिट्स चर्च इन ओल्ड गोवा। तो यहाँ पे आप देखेंगे बसिलिका ऑफ बॉम जीसस और फ्रांसिस जेवियर, इन दोनों का ही नाम है, और काफी जगह काफी सारे न्यूज़पेपर्स में इस पर्टिकुलर पर्सनैलिटी को कवर किया गया था। तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, और इसीलिए मैं आपको लास्ट कई वीडियो से ये बता रही हूँ कि आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव में आप देखेंगे करंट अफेयर्स का हिस्ट्री में रोल बढ़ता जा रहा है। एनीवे स्टूडेंट्स, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक बार देख लेते हैं कि फ्रांसिस जेवियर कौन थे, क्या काम था इनका, कहाँ से आए थे और क्या मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। सो बेसिकली स्टूडेंट, सेंट फ्रांसिस जेवियर की अगर हम बात करें तो ही वॉज अ रोमन कैथोलिक मिशनरी। Now this particular person students was very successful in establishing and flourishing Christianity, popularizing Christianity in parts of India, Malay archipelago and Japan. In teen countries ke andar hum dekh rahe hain ki Francis Xavier jaake Christianity ko propagate kar rahe the. Usi ke sath sath students 1534 mein Paris mein inhone जेजुइट ऑर्डर को फाउंड करने में हेल्प करी है। सो बेसिकली ही वॉज वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स ऑफ द जेजुइट ऑर्डर, एंड इन द ईयर 1534 ही हेल्प्ड इन क्रिएशन ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑर्डर। अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट्स, इनकी जो डेथ है उसको बड़ा पेक्यूलियर माना जाता है। सो बेसिकली ये चाइना के अंदर क्रिश्चियनिटी प्रोपोगेट कर रहे थे और उस टाइम पे इनकी डेथ हो गई। इसकी वजह से इनको वापस इनकी नेटिव कंट्री की तरफ ले जाया जा रहा था, लेकिन इंडिया होके इनको वापस से ले जाया जा रहा था। अब क्यूरियसली क्या हुआ कि इंडिया में जो गोवा के लोग थे, इन्होंने इनके डेड रिमेन्स को गोवा में ही रख लिया, और उन रिमेन्स के बेसिस पर इन्होंने एक पर्टिकुलर बसिलिका बनवा दिया, जिसे हम कहते हैं बसिलिका ऑफ बॉम जीसस। इसमें किसके मॉर्टल रिमेन्स रखे हैं, फ्रांसिस जेवियर के रखे हैं। ऑल्दो इनको अपनी खुद की बर्थ कंट्री की तरफ ले जाया जा रहा था, लेकिन गोवा के लोगों ने इनको यहाँ पर रोक लिया, इनके फाइनल रिमेन्स को यहाँ पर रख लिया और उसके ऊपर ये बसिलिका बनवाया, जिसको अभी रिसेंटली पोर्चुगीज प्रेसिडेंट विजिट करके आए थे। तो ये एक पेक्यूलर चीज है जो कि इनकी डेथ से एसोसिएटेड है। इसी के साथ साथ स्टूडेंट्स आप देखेंगे कि फ्रांसिस जेवियर की जो डेथ एनिवर्सरी है उसके उस दिन एक इम्पॉर्टेंट हॉलिडे मनाई जाती है इंडिया के अंदर एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड। गोवा में स्पेसिफिकली हर साल 3 दिसंबर को फीस्ट ऑफ सेंट फ्रांसिस जेवियर को सेलिब्रेट किया जाता है। आई एम सॉरी, सो दिस इज द इंफॉर्मेशन स्टूडेंट्स पर्टेनिंग टू योर सेंट फ्रांसिस जेवियर, एंड नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दिस इंफॉर्मेशन लेट अस अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। So basically we are given 3 statements and we need to identify that which among them are correct. Here the first statement says that Saint Francis Xavier was one of the founding members of the Jesuit order.
Now, this students is going to be an absolutely correct statement, wherein we have already discussed that he in Paris was one of the 7 founding members of the Jesuit order, and he is one of the key figures in propagating Christianity in India. Apart from that, students, the second statement says that Saint Francis Xavier had died in Goa and a church is dedicated to him there. So basically, students, यहाँ पर ये जो statement है ये गलत होगा. गलत इसलिए होगा क्योंकि डेथ तो इनकी कहाँ हो गई थी? डेथ तो इनकी चाइना में ही हो गई थी और वापस इनको इनकी होम कंट्री ले जाया जा रहा था, लेकिन गोवा के लोगों ने इनको यहीं पर, इनके फाइनल रिमेन्स को यहीं पर रख लिया और उसके ऊपर एक बसिलिका बनवा दिया, इसलिए सेकेंड स्टेटमेंट गलत होगा. तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि एक हॉलीडे है जिसे हम कहते हैं फीस्ट ऑफ सेंट फ्रांसिस जेवियर, जो कि गोवा में हर साल मनाई जाती है. ये स्टूडेंट स्टेटमेंट करेक्ट होगा क्योंकि हमने देखा है कि हर साल 3 दिसंबर को गोवा के अंदर सेंट फ्रांसिस जेवियर की जो फीस्ट है उसे सेलिब्रेट किया जाता है. इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हम बड़ी इजीली अपने आंसर पर आ सकते हैं, एंड दैट इज गोइंग टू बी ऑप्शन सी, दैट इज ओनली द फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट आर करेक्ट. Now, students, coming back to the opinion on the question is rather from a medium to difficult level. The reason being it is from current affairs, and if you have skipped the article, then it would be rather difficult to find information about this personality in our routine textbooks. Keeping this in mind, students, let's proceed further. नेक्स्ट क्वेश्चन. सो बेसिकली 2020 और 2018 में पॉलिटिकल और सोशल हिस्ट्री के रेफरेंस में मिडिवल इंडिया से कुछ नहीं आया. स्टूडेंट्स, यहां पर आप एक पैटर्न देख रहे हैं. इस कारण से क्या होगा कि 19 और 20 में जिन बच्चों ने मिडिवल तैयार करी होगी वो आपको ये एडवाइस देंगे कि भाई उसको तो प्रिपेयर ही मत करो क्योंकि आएगी ही नहीं. लेकिन 2021 और 2022 में एक पूरा 360 डिग्री का टर्न ले लिया यूपीएससी ने और इतने ज्यादा क्वेश्चंस मिडिवल और एंशिएंट इंडिया से दे दिए. इस सब से हम एंड में स्ट्रेटजी वाइज का डिसीजन लेते हैं कि भाई सब पढ़ना है, सब कुछ पढ़ना है. एटलीस्ट 80-90% हमारा जो रूटीन सिलेबस है उसको कवर करना है और उसी को बार बार रिवाइज करना है जिससे हमारी 50% आ जाए. हमें उसके ऊपर और कुछ भी नहीं चाहिए. ऑलराइट, यहाँ पे स्टूडेंट्स, लेट्स सी दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन फ्रॉम 2019. व्हाई आई हैव स्किप्ड 2020 इज समथिंग दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. वी डोंट हैव मच क्वेश्चंस especially pertaining to medieval India political and social history. यहाँ पर students 2019 की अगर हम बात करें तो हमारा जो पहला question आया है इसमें हमें 2 statements दिए हुए हैं, and these are pertaining to the Mughal administration in India. मुगल्स जब इंडिया के अंदर रूल करना शुरू करते हैं तो एडमिनिस्ट्रेशन के तहत कई इनोवेटिव सिस्टम्स लगाते हैं, जैसे कि मनसबदारी सिस्टम, जागीरदारी सिस्टम और इंडिया में ऑलरेडी चला आ रहा जमींदारी सिस्टम. तो यहाँ पे हमसे जागीरदार्स और जमींदार्स के बारे में पूछा गया है. इस कॉन्टेक्स्ट में स्टूडेंट्स पहले देखते हैं कि जागीरदार होते कौन हैं, जमींदार होते कौन हैं, इनकी क्या क्या ड्यूटीज हैं. जब हम इनको समझ लेंगे तो हम दोबारा हमारे क्वेश्चन पर आकर इसको आंसर करेंगे. हियर स्टूडेंट्स, व्हेन वी टॉक अबाउट द जागीरदारी सिस्टम एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था जिसमें कि हम लैंड रेवेन्यू जो है, लैंड रेवेन्यू यानी कि जो हमारी सैलरी हो गई एक तरह से, वो हम लोग लैंड रेवेन्यू के बेसिस पर पे किया करते थे जागीरदार्स को, जो बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स हैं मुगल एम्पायर के अंडर. तो जागीरदार्स को कैश सैलरी देने की जगह एक पर्टिकुलर लैंड का टुकड़ा दे दिया जाता था कि भई आप इसकी एडमिनिस्ट्रेशन संभालो और यहाँ से जो रेवेन्यू यील्ड होगी इसका एक पार्ट आपकी सैलरी बनेगा. यहाँ पे स्टूडेंट्स एक बात जो याद रखने की है वो ये है कि जागीरदार्स एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स को दिए जाते थे और जब तक वो एडमिनिस्ट्रेटर अपनी पोजीशन होल्ड कर रहा है तब तक ही उसके पास एक जागीर हुआ करती थी, यानी कि जागीरदार्स पे उनके कोई हेरिडिटरी राइट्स नहीं है. एंड दिस इज समथिंग दैट इज रिफ्लेक्टेड इन द सेकेंड स्टेटमेंट प्रेजेंटेड ऑन योर स्क्रीन्स. सो बेसिकली स्टूडेंट्स, हियर द जागीरदारी सिस्टम डिड नॉट अफेक्ट द हेरिडिटरी राइट्स. Okay, it did not affect the hereditary rights of the people who are known as zamindars.
सो बेसिकली जागीरदार्स के पास जो जागीर है वो हेरिडिटरी नहीं है, रादर हमारे पास एक लैंडेड क्लास ऑफ इंटरमीडियरीज है जिन्हें हम जमींदार कहते हैं, और ये जो जमींदार हैं इनके पुश्तैनी राइट्स होते थे लैंड्स पे, यानी कि पिता की जो प्रॉपर्टी है वो बेटे को ट्रांसफर होगी, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो यहाँ पे जागीरदार का रोल अलग है और जमींदार का रोल अलग है। एज अ रिजल्ट ऑफ दैट द लैंड असाइनमेंट्स गिवन टू द जागीरदार्स वर नॉट हेरिडिटरी एंड दे वर ऑल्सो ट्रांसफर्ड टूवर्ड्स अदर जागीर्स। तो एक जागीरदार को अगर कोई एक पोर्शन ऑफ लैंड दिया हुआ है जहाँ से वो अपनी इनकम यील्ड कर रहा है, उसको ट्रांसफर भी किया जा सकता है अगर वहाँ पे उसकी ज़्यादा पावर बढ़ गई या अगर वो वहाँ पे ज़्यादा करप्शन कर रहा है। तो जमींदार्स के साथ ऐसा कुछ नहीं है, जमींदार्स की जो लैंड है वो उनकी अपनी लैंड है जो उनको अपने पिता से इनहेरिट हुई है, और वहां के जो राइट्स हैं वो उनके पास हेरिडिटरी तौर पर रहेंगे। जमींदार्स की इस कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें, सो दे हैड देयर ओन हेरिडिटरी राइट्स इन दी लैंड्स एंड दे हैड दी हेरिडिटरी राइट ऑफ कलेक्टिंग लैंड रेवेन्यू। तो इसी वजह से ये लोग इंटरमीडियरीज की तरह एक्ट करते थे बिटवीन दी जागीरदार एंड दी पेजेंट्स। पेजेंट से रेंट कौन एक्सट्रैक्ट कर रहा है? जमींदार। उसमें से कुछ पोर्शन निकाल के ये जागीरदार को दे देगा जो उसकी सैलरी का पार्ट बन जाएगा। यहाँ पे स्टूडेंट्स एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है नोट करने की, वो ये है कि किसी भी लैंड के अंदर उसकी जुडिशियल और पुलिस ड्यूटीज जो होती थी उनको जमींदार कंसिडर करता था, जमींदार उनका ध्यान रखता था, जबकि जागीरदार के पास जो जागीर है, जो लैंड असाइनमेंट है, वहां पे उसका काम क्या है? एक तो लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करवाना और दूसरा मिलिट्री का एक टुकड़ा मुगल रूलर के बिहाफ पे मेंटेन करना। तो हम देख रहे हैं कि एक्चुअली में रोल्स जो हैं उस जागीरदार और जमींदार के अलग अलग हैं। जमींदार के पास में क्या ड्यूटीज हैं? जुडिशियल और पुलिस ड्यूटीज हैं, और उसके साथ साथ रेवेन्यू कलेक्शन में ये हेल्प करता है। जबकि जागीरदार जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन में उसका कोई रोल नहीं है, उसको सिंपली लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करवानी है और उसके अलावा मिलिट्री का एक टुकड़ा मुगल रूलर के बिहाफ पे मेंटेन करना है, जिसकी अपकीप वो अपने जागीरदार के बेसिस पर करेगा, अपनी जागीर के बेसिस पर करेगा। ऑलराइट, यहाँ पे स्टूडेंट्स ये एक मेजर डिफरेंस है बिटवीन दी जागीरदार्स एंड दी जमींदार्स, एंड नाउ इन दिस कॉन्टेक्स्ट वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड दीज टू स्टेटमेंट्स। सो बेसिकली द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज द जागीरदार्स वर होल्डर्स ऑफ लैंड असाइनमेंट इन लियू ऑफ जुडिशियल एंड पुलिस ड्यूटीज। इतना ही पार्ट अगर हम देखें तो हमें पता चल जाएगा कि ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जुडिशियल और पुलिस ड्यूटीज जो थी वो जागीरदार नहीं बल्कि जमींदार के हाथ में हुआ करती थी। एनीवे द सेकेंड पार्ट ऑफ द स्टेटमेंट इज सेइंग दैट द जमींदार्स वर होल्डर्स ऑफ रेवेन्यू राइट्स। दिस इज करेक्ट स्टूडेंट्स, विदाउट ऑब्लिगेशन टू परफॉर्म एनी अदर ड्यूटी देन रेवेन्यू कलेक्शन। ये पार्ट इसका गलत है। रेवेन्यू राइट्स तो थे जमींदार्स के पास में, लेकिन रेवेन्यू कलेक्शन के अलावा जुडिशियल और पुलिस ड्यूटीज उनके हाथ में थी, जबकि जागीरदार को क्या करना है? जागीरदार को सिर्फ एक मिलिट्री की टुकड़ी मेंटेन करनी है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम देखेंगे स्टूडेंट्स कि ये जो स्टेटमेंट है ये गलत होगा। सेकेंड स्टेटमेंट की बात करते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट इज सेइंग दैट द लैंड असाइनमेंट्स टू जागीरदार्स वर हेरिडिटरी एंड रेवेन्यू राइट्स टू जमींदार्स वर नॉट हेरिडिटरी। सो बेसिकली इन्होंने क्या कर रखा है? स्टेटमेंट को उल्टा कर रखा है। जमींदार्स के पास में हेरिडिटरी रेवेन्यू कलेक्शन के राइट थे, जबकि जागीरदार अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन के बेसिस पर कोई जागीर होल्ड कर रहा था, वो हेरिडिटरी नहीं थी, यानी कि उनके बेटे को ट्रांसफर नहीं होगी। इनफैक्ट वो जागीरदार जो है उसकी जागीरदार उसके जॉब टेन्योर के टाइम भी ट्रांसफर की जा सकती है अगर वो करप्शन कर रहा है तो। इस संदर्भ में स्टूडेंट्स हम देखेंगे कि दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं, एंड हेंस अवर फाइनल आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज गोइंग टू बी ऑप्शन डी, दैट इज नाइदर द फर्स्ट वन नॉर द सेकेंड स्टेटमेंट आर करेक्ट। नाउ स्टूडेंट्स अगर हम ओपिनियन दें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे, तो इसका लेवल देखते हैं। लेवल की बात करेंगे तो बहुत ही ईजी है, क्योंकि ना तो ऐसी कोई एनसीईआरटी होगी मिडिवल इंडिया की और ना ही कोई पब्लिकेशन होगी जिसमें मुगल एम्पायर में जमींदार और जागीरदार की बात ना करी जाए। आपको मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में जमींदारी सिस्टम, जागीरदारी सिस्टम और मनसबदारी सिस्टम, तीसरा सिस्टम कौन सा है अपना? मनसबदारी सिस्टम। इन तीनों ही सिस्टम्स को बहुत इनडेप्थ पढ़ना है, और इसी के साथ साथ ये ध्यान में रखना है कि भाई कौन से ऑफिसर्स यहाँ पे क्या क्या काम कर रहे थे।
इस कॉन्टेक्स्ट में स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको लगभग कोई भी किताब में मिल जाएगी, नई एनसीईआरटी, पुरानी एनसीईआरटी और सतीश चंद्र की पब्लिकेशन, और इसलिए ये सवाल बहुत आसान हो जाता है। विद दिस इन्फॉर्मेशन इन माइंड स्टूडेंट्स, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ 2019। इट इज ऑल्सो पर्टेनिंग टू एडमिनिस्ट्रेशन इन मिडिवल इंडिया, और इससे हमें पता चल रहा है एक नहीं दो दो क्वेश्चन मिडिवल इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन से आए हुए हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स बेसिकली क्या कर रखा है, हमें ऑफिसर्स के नाम दे रखे हैं और पूछा गया है कि भाई ये किस पीरियड के अंदर पॉपुलर थे और इनका क्या काम था। इन तीनों स्टेटमेंट्स को असेस करने से पहले इनकी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। वंस वी आर डन विद द इंफॉर्मेशन वी विल बी एबल टू सक्सेसफुली अंडरस्टैंड द पॉइंट्स आस्क्ड इन द क्वेश्चन। सो हियर स्टूडेंट्स द फर्स्ट पॉइंट इज पर्टेनिंग टू दिल्ली सल्तनत। सो दिल्ली सल्तनत के अंदर हमारे पास एक ऑफिसर होते थे जिसे अमील बोला जाता था। ये जो अमील थे इनका काम क्या था, इनका काम था रेवेन्यू कलेक्शन करना। हमारी यूनिट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होती हैं सुबह सरकार परगना, इस तरह की यूनिट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होती हैं। इनके अंदर रेवेन्यू कलेक्शन के राइट्स जो हैं वो स्पेसिफिक ऑफिसर्स को दिए जाते हैं। तो दिल्ली सल्तनत में जो रेवेन्यू कलेक्शन कर रहे थे उन ऑफिसर्स को हम बोलते हैं अमील। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो दूसरा स्टेटमेंट हमें दिया हुआ है दैट इज पर्टेनिंग टू द इक्तादारी सिस्टम। इक्ता क्या होता है स्टूडेंट्स, इक्ता जो शब्द है इक्ता रेफर्स टू लैंड रेवेन्यू असाइनमेंट्स। दीज आर लैंड रेवेन्यू असाइनमेंट्स एंड दीज आर गिवन इन ल्यू ऑफ कैश सैलरीज। These are given in lieu of cash salaries to the officers of any particular sultanate. तो यहाँ पे इक्तादारी सिस्टम में क्या कर रहे हैं, हम ऑफिसर को कैश सैलरी देने की जगह लैंड असाइनमेंट दे रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई यहाँ से जो रेवेन्यू यील्ड होगी वो तुम रख लेना। इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो इक्तादारी सिस्टम काफी हद तक जागीरदारी सिस्टम से सिमिलैरिटी रखता है। नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द इक्तादारी सिस्टम स्टूडेंट्स, ये जो इंस्टीट्यूशन है, ये जो मुसलमान लोग हैं, ये हमारे देश में सेंट्रल एशिया से लेकर आए थे। यानी कि इक्तादारी सिस्टम ऑलरेडी सेंट्रल एशिया में पॉपुलर था और जब मुस्लिम इन्वेडर्स हमारे देश में आए तो उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन के तहत अपना पुराना सिस्टम लगाया, दैट इज द इक्तादारी सिस्टम। ये जो सिस्टम है ये आपको कैलिफेट एडमिनिस्ट्रेशन में देखने को मिलेगा। Now what is caliphate students? Caliphate basically is that organization which took over the propagation of Islam after the death of Prophet Muhammad. तो caliphate के अंदर कौन है? Disciples है Prophet Muhammad के, जो उनकी death के बाद Islam की बागडोर को संभाल रहे थे। तो यहाँ पे इक्तादारी system इन लोगों ने start किया था। हमसे सवाल के अंदर ये पूछा गया है basically statement में कि इक्तादारी system ancient indigenous institution थी क्या? इंडिजिनस का मतलब क्या होता है, वो चीज़ जो कि इंडिया के अंदर पैदा हुई है। तो यहाँ पे हमें क्लियर कट पता है कि ये स्टेटमेंट गलत होने वाला है, क्योंकि इक्तादारी सिस्टम जो है वो इंडिया में नहीं बल्कि सेंट्रल एशिया के अंदर ऑलरेडी यूज़ हो रहा था और जब मुस्लिम हमारे देश में आए तो वो इस इंस्टीट्यूशन को हमारे देश में लागू कर देते हैं। Here students, as I've already told you, Iktadari system or the Iktas were land revenue assignments in lieu to cash salary given to the nobles. तो इसकी वजह से क्या होता था, बड़े बड़े chunks of land जो है उनकी easy administration कर सकते हैं, क्योंकि जो officials हैं उनको कह दिया गया है कि भाई अगर तुम्हें अपनी salary चाहिए तो इस particular land का ठीक से administration करो, इसमें से जो पैसा निकल के आएगा वो तुम्हारी salary। तो यहाँ पे इनके पास में एक इंसेंटिव भी हो गया ऑफिसर्स के पास में किसी पर्टिकुलर लैंड को ठीक से एडमिनिस्टर करने का। अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट्स यू विल सी द थर्ड स्टेटमेंट इज इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ अनदर ऑफिसर हुज नेम इज मीर बख्शी। मीर बख्शी के स्टूडेंट्स अगर हम बात करें तो ये टर्म आपको मुगल इंडिया में देखने को मिलेगी। बेसिकली मिलिट्री डिपार्टमेंट अकबर की एडमिनिस्ट्रेशन में जो था उसके हेड को मीर बख्शी बोला जाता था और ये पोजीशन अकबर ने ही क्रिएट करी है। इस पर्टिकुलर ऑफिसर की अगर हम बात करें तो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन ये देखते थे और उसी के साथ साथ इनको नोबिलिटी का हेड भी माना जाता था। तो यहाँ पे मीर बख्शी एक बहुत ही टॉप नॉच ऑफिशियल पोजिशन थी अकबर की एडमिनिस्ट्रेशन में, जो ना कि सिर्फ मिलिट्री देख रहा है बल्कि उसके साथ साथ नोबिलिटी को भी संभाल रहा है। इट विल बी इम्पॉर्टेंट टू नोट स्टूडेंट्स, ये जो मीर बख्शी की पोजिशन है और ये जो मिलिट्री डिपार्टमेंट है, दिल्ली सल्तनत में इसको बोला जाता था दीवाने अर्ज। बलबन ने सेटअप किया था इसे मिलिट्री डिपार्टमेंट को
दिल्ली सल्तनत के पीरियड के अंदर बोला जाता था दीवाने अर्ज, जिसको बलबन ने सेटअप किया था, और इसके जो हेड थे उनको हम बोलते थे अरीज, उनको हम बोलते थे अरीज। तो यहाँ पे डिफरेंस है, मीर बख्शी और अरीज होते दोनों मिलिट्री हेड ही हैं, लेकिन मीर बख्शी मुगल्स के अंडर है और अरीज जो है वो दिल्ली सल्तनत के अंडर है। कीपिंग दिस इंफॉर्मेशन इन माइंड स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स प्रोसीड टुवर्ड्स अवर स्टेटमेंट्स एंड वी नीड टू आइडेंटिफाई दैट विच अमंग देम आर करेक्ट। द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज दैट इन द रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिल्ली सल्तनत द इंचार्ज ऑफ रेवेन्यू कलेक्शन वॉज अमील। This is a direct statement, students, and it is extremely easy, and we all know that this is going to be correct. Now, the second statement says that the Ikta system of the Sultans of Delhi was an ancient indigenous institution. Now, students, this particular statement is going to be incorrect. Why? Because we have already traced the inception of Ikta system. It was a land revenue assignment given in lieu of cash salary, and this system was already used in Central Asia by the Caliphate. And this was brought to India by the Muslim invaders, and hence it is not something that was already practiced in India. Proceeding further, students, the third statement says that the Mir Bakshi office came into existence during the reign of Khalji Sultans of Delhi. Now, this statement, students, again is going to be incorrect, because the office of Mir Bakshi is something that was created by Akbar, and Akbar is not a Delhi Sultanate ruler, he is a Mughal ruler, and hence this statement will be incorrect. Is information ke basis pe hume pata chal jata hai that our final answer will be option A, that is only the first statement is correct. यहाँ पे स्टूडेंट्स एक बार क्वेश्चन का ओपिनियन ले लेते हैं। ओपिनियन में अगर हम लेवल की बात करें तो ये एक्सट्रीमली इजी क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि दिल्ली सल्तनत की एडमिनिस्ट्रेशन और मुगल एडमिनिस्ट्रेशन, ये तो वैसे भी छोड़ने वाला टॉपिक बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट स्टूडेंट्स, ये जो दोनों टॉपिक्स हैं ये एट लेंथ सतीश चंद्र ने डिस्कस किए हैं। सतीश चंद्र ने खुद बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसर्च करी थी मुगल इंडिया पर, और उन्होंने मुगल एम्पायर कैसे डिक्लाइन हुआ इसके ऊपर अपना एक जागीरदारी क्राइसिस का थ्योरी भी दिया है, जिसपे अलग से किताबें लिखी गई हैं। तो सतीश चंद्र स्टूडेंट्स मिडिवल इंडिया के बहुत ही पॉपुलर हिस्टोरियन हैं, और इनकी जो पब्लिकेशन है और इनकी जो एनसीईआरटी है, उन दोनों के अंदर आपको मुगल और दिल्ली सल्तनत एडमिनिस्ट्रेशन से एसोसिएटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे। Now, since all of this information is in our routine textbooks, it is rather a easy question. Keeping this in mind, students, we have discussed all the important questions that have come from the year 2022 to 2018. As I have told you, 2020 और 2018 में हमार को social और political history, सोशल और पॉलिटिकल हिस्ट्री जो है मिडिवल इंडिया की, उसमें से क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलते, लेकिन बाकी इयर्स के अंदर इतने ज़्यादा क्वेश्चंस आए हुए हैं कि वो उनको कवर अप कर रहे हैं, और यहाँ पे हम कोई थ्योरी नहीं लगा सकते कि भाई मिडिवल इंडिया पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है, क्योंकि इट कम्प्लीटली डिपेंड्स स्टूडेंट्स ऑन योर लक। हो सकता है कि इस साल कोई क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन अगले साल हिस्ट्री के अंदर पूरी जो थीम है वो मिडिवल इंडिया भी डोमिनेट कर सकती है। Keeping this in mind, students, I am going to now complete my video. I hope you were able to understand all the questions thoroughly. In the end, one final recommendation, please complete all the topics and try to revise it as much as possible. Less sources, more revision. Thank you, students. Thank you so much for joining me. Also, if you like the video, please don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon.